अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के लिए कोई रेसिपी नहीं बल्कि नज़ला ज़ुकाम की एक रेमेडी लेके आई हूँ। मैं आप लोगों को चैलेंज करती हूँ, मेडिसिन से फ़र्क पड़े ना पड़े, इस चीज़ से आपको मिनटों में फ़र्क पड़ेगा और पहले ही कप के बाद आपको फील होगा कि आपकी सांस सही हो रही है, आपका ज़ुकाम सही हो रहा है। एक पतीली में 2.5 कप पानी लेंगे और पतीली के ऊपर ढक्कन रख देंगे ताकि अच्छी तरह बॉयल आ जाए। सबसे पहले जो चीज़ इसमें जाएगी, अदरक का एक टुकड़ा ऐड करेंगे, दालचीनी 1 स्टिक, मुलट्ठी का 1 पीस इसमें डालेंगे। ये पंसार से आपको इजीली मिल सकती है। 6 अदद लौंग, 2 छोटी इलायची। दोस्तों याद रहे ये कहवा 2 आदमियों के लिए है। आपने इसे तब तक पकाना है जब तक इसका कलर गोल्डन ना हो जाए। अब इसको स्टेन कर लेंगे। उम्मीद है हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।